हेलो एवरीवन। तो आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, बुलेट या फिर बॉम्ब साउंड। ये जो प्रॉब्लम है बुलेट या फिर बॉम्ब साउंड की जो प्रॉब्लम्स हैं, इनके बारे में हम लोग डिटेल से डिस्कशन करेंगे। देखो, यहाँ मेरा मेन मकसद होगा कि आपको ये कंसेप्ट क्लियर कर देना, ये बुलेट या फिर बॉम्ब की जो साउंड है इसका क्या कंसेप्ट है। तो ये जो कंसेप्ट है वो किस चैप्टर से रिलेटेड है, तो ये स्पीड, डिस्टेंस और टाइम, इस चैप्टर से ये रिलेटेड है ये। और इसमें क्या होगा वो हम लोग आगे डिस्कस करेंगे कि है क्या ये कंसेप्ट। इसमें होता यह है कि एक बंदा है जिसको एक बुलेट की आवाज़ सुनाई देती है, मतलब जब फायर हुआ उसके बाद कुछ देर बाद उसको साउंड सुनाई दिया, और फिक्स इंटरवल बाद दूसरा साउंड सुनाई देता है, और उसके फिक्स इंटरवल बाद तीसरा सुनाई देता है। लेकिन अगर वो बंदा अपनी पोजीशन चेंज करता है, अगर अब वो अपनी पोजीशन चेंज करता है तो वो साउंड की आवाज़ उसको कम या फिर ज़्यादा टाइम में सुनाई देती है, मतलब फिक्स इंटरवल नहीं रहता है। देखते हैं इसको आगे। पहले हम लोग इसके बारे में कुछ चीज़ें डिस्कस करना चाहेंगे। तो देखिए, मैंने बोला कि ये जो हमारा कंसेप्ट है वो डिस्टेंस, स्पीड और टाइम चैप्टर से रिलेटेड है। पहले तो हमें इस डिस्टेंस, स्पीड और टाइम, इन तीनों में एक बेसिक रिलेशन होता है जो पूरे चैप्टर की फाउंडेशन है, वो हमें ध्यान होना चाहिए। वो क्या है? डिस्टेंस इज इक्वल टू होता है स्पीड इंटू टाइम, टी इज इक्वल टू स्पीड इंटू टाइम होता है। अब अगर मैं इसमें ये चीज़ें कर दूँ, कुछ चीज़ें अगर मैं इसमें ऐड कर दूँ, मान लीजिए मैंने क्या किया कि डिस्टेंस को कांस्टेंट कर दिया। डिस्टेंस को मैंने क्या किया? कांस्टेंट कर दिया। यहाँ पे डी इज इक्वल टू मैंने लिख दिया कांस्टेंट, ठीक है। और इस कांस्टेंट को अगर मैं के बोल दूँ, ये मैंने इसको के बोल दिया, तो मेरे पास क्या बच गया? अब मेरे पास बच गया कि एस इंटू टी, मतलब स्पीड इंटू टाइम इज इक्वल टू कॉन्स्टेंट के। यहाँ से स्पीड इंटू टाइम इज इक्वल टू कॉन्स्टेंट के आ गया, तो मैं बोल सकता हूँ कि स्पीड इज इक्वल टू के अपॉन टी। अब देखिए, ये तो कांस्टेंट है ना, अगर इस कांस्टेंट को मुझे हटाना है तो मेरे पास क्या बन जाएगा? प्रोपोर्शनल साइन आ जाएगा। कौन सा प्रोपोर्शनल साइन आ जाएगा? एस इज प्रोपोर्शनल टू इनडायरेक्ट। देखो, अगर ये टी होता है यहाँ पे तो प्रोपोर्शनल हो जाता है, लेकिन ये 1/t है तो इनडायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू टी। या बोल सकते हो आप एस इज प्रोपोर्शनल टू 1/t, ऐसा बोलोगे तब भी सही है। या फिर आप बोलोगे एस इज इनडायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू टी, ये भी सही है। देखिए, तो हमने एस इज इनडायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू टी लिख दिया। अगर हम टी के लिए बनाना चाहें तो हमारे पास क्या आ जाएगा? यहाँ पे टी इज इनडायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू एस, या फिर टी इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू 1/s, ऐसा आप बोल सकते हैं। ये क्यों हुआ? क्योंकि हमने डिस्टेंस को कांस्टेंट कर दिया। अब डिस्टेंस को कांस्टेंट करना क्या है मैं बताता हूँ आपको। ये भी देखिए, मान लीजिए कि एक आदमी था, वो अपने घर से ऑफिस की तरफ जाता है, या ऑफिस गया, तो ऑफिस से घर की डिस्टेंस इसकी डी मान लेते हैं, फिक्स है डिस्टेंस। तो वो सुबह जब घर से जा रहा था तो वो v1 स्पीड से गया, तो उसको टाइम लग गया t1। घर से ऑफिस की तरफ वो v1 स्पीड से गया और t1 टाइम उसको लग गया डी डिस्टेंस कंप्लीट करने में। अब शाम को जब उसका वर्किंग आवर ख़त्म हो गए तो वो आदमी वापस भी घर आएगा, तो वो यहाँ से ऑफिस से घर की तरफ गया। इस बार वो v2 स्पीड से गया तो उसको t2 टाइम लग गया। लेकिन आप एक बात बताइए, डिस्टेंस तो दोनों केस में सेम है ना, घर से ऑफिस जाओ चाहे ऑफिस से घर आओ, दूरी तो वही रहने वाली है। तो d इज इक्वल टू, पहले केस में क्या था? स्पीड v1 इंटू टाइम t1, और दूसरे केस में क्या रहा वापस आते टाइम पे? ये रहा v2 इंटू t2। अब देखिए, दूरी तो इक्वल है, डिस्टेंस तो उसने इक्वल ट्रेवल किया, इसका मतलब दोनों केसेज के लिए डिस्टेंस क्या होगी? कांस्टेंट हो गई। और डिस्टेंस कांस्टेंट हो गई, इसका मतलब लेफ्ट हैंड साइड दोनों में सेम है, तो राइट हैंड साइड भी सेम होनी चाहिए। मतलब v1 t1 इज इक्वल टू v2 t2। v2 यहाँ पे हो जाएगा t2। ये चीज़ें आ गई। देखो, ये कंसेप्ट हर जगह काम आएगा, इसको अच्छे से देख लो। इसमें अब हमें होता क्या है कि कभी v1 t1 दे देता है और v2 दे देता है, t2 पूछ लेता है, या मतलब ऐसा जान लीजिए कि 3 वेरिएबल हमें दे देगा उनकी वैल्यू, और चौथा वेरिएबल हमें फाइंड आउट करना होगा। यहाँ से एक रिलेशन बनेगा आपके पास। देखो, v1 और इधर से v2 को उठा के v1 के नीचे ले आओ, तो v1/v2 इज इक्वल टू क्या बच जाएगा? इधर t2 है और t1 इसके नीचे आ गया। और यहाँ पे एक सेकेंड, ये हो गया मेरे पास t1। ये चीज़ें हो गई, ये एक रिलेशन बन गया आपके पास, v1/v2 इज इक्वल टू t2/t1। यही तो रिलेशन था अभी जो हमने देखा। देखो, v1 जो वो इनडायरेक्टली प्रोपोर्शनल आ रहा है t1 के, और v2 जो है
वो भी इनडायरेक्टली प्रोपोर्शनल आ रहा है किसके, T2 के, क्योंकि दोनों देखो V1 ऊपर है तो T1 नीचे है, इसी तरह V2 नीचे है तो T2 ऊपर है। ये बात क्लियर है। अब देखिए हम लोग देखते हैं आगे, जो हमारा मेन मकसद है बुलेट वाला, बुलेट साउंड जो है, तो हम यहाँ पे अब देखेंगे बुलेट साउंड। ठीक है। अच्छा, इससे पहले एक चीज़ मैं जानना चाहूँगा कि मान लीजिए कि आपका एक दोस्त है, आप रहते हैं सीकर में, आप सीकर में रहते हैं और आपका दोस्त रहता है जोधपुर में। ठीक है। आप लोगों ने डिसाइड किया कि काफ़ी लंबा समय हो गया मिले हुए, तो हम लोग चलो मिलते हैं। तो आपने फ़ोन पे बात की और आपने कहा कि मैं यार घर से, आप सीकर में रहते हैं और उसको बोला आपने कि मैं घर से 9 बजे निकलूँगा, 9 बजे मैं घर से निकलूँगा अपनी बाइक लेके। ठीक है। और वो भी बोलता है, जो जोधपुर में रह रहा है, वो बोलता है ठीक है मैं भी 9 बजे ही निकल जाऊँगा घर से, लेकिन ये बंदा जो है जोधपुर वाला, वो कार लेके आएगा और आप बाइक लेके आ रहे हैं, तो फास्ट कौन सा चलने वाला है, कार वाला चलेगा फास्ट, क्योंकि उसकी स्पीड ज़्यादा होगी, ऑब्वियस सी बात है। तो आप लोग आ रहे थे और ये जो बाइक वाला है वो भी चल रहा है और जोधपुर से वो भी चल रहा है, तो दोनों 9 बजे चले। अब आप जब दोनों बीच में जहाँ मिलते हैं, ये इधर से कार से आ रहा था और आप इधर से बाइक से, तो जहाँ बीच में आप दोनों मिले कहीं पे किसी जगह पे, तो वो जयपुर था। आप लोग जयपुर मिल गए, जयपुर मिल गए, इसका मतलब क्या है कि आप सीकर से जयपुर आए और वो जोधपुर से जयपुर आया, तो कार फास्ट चलेगी, इसका मतलब उसने ज़्यादा दूरी तय की है। अब जैसे ही आप लोग यहाँ मिले तो आपने एक दूसरे से टाइम पूछा, आपने सीकर वाले बंदे ने जोधपुर वाले से पूछा कि कितना टाइम हो रहा है तेरी घड़ी में, तो उसने कहा कि 11 बज रहे हैं। और जोधपुर वाले ने सीकर से पूछा होगा तो वो भी तो 11 बजे ही बताएगा ना, घड़ी में टाइम थोड़ी अलग अलग आ जाएगा, क्योंकि दोनों तो यहाँ पे मिल रहे हैं। 9 बजे दोनों एक साथ चले थे तो 11 बजे मिल गए। इसका मतलब एक बात बताइए, दोनों कितने टाइम तक चले, सीकर से जयपुर आने वाला भी 2 घंटे चला है और जोधपुर से जयपुर आने वाला भी 2 घंटे ही चला है। इसका मतलब मैं बोलना क्या चाह रहा हूँ कि अगर आप सेम टाइम पे चले हैं और एक जगह मिल रहे हैं, तो आप दोनों सेम टाइम तक ट्रेवल किया है, मतलब 2-2 घंटे आपने ट्रेवल किया है दोनों ने। ठीक है। लेकिन ये डिस्टेंस अलग अलग है, दोनों ने जो डिस्टेंस ट्रेवल की है वो अलग है। क्यों है अलग, क्योंकि एक की स्पीड कम है और एक की स्पीड ज़्यादा है, तो डिस्टेंस जो ट्रेवल की गई है वो अलग है, टाइम जो लिया गया है उसको ट्रेवल करने में वो सेम है। यही कंसेप्ट आगे हमारा बुलेट साउंड प्रॉब्लम में आएगा, बस यही इस प्रॉब्लम की जड़ है, हमें यही समझना ज़रूरी था कि टाइम सेम कैसे होता है। ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अब मान लेते हैं हमारे पास एक सोर्स है, यहाँ पे ये सोर्स है और यहाँ से बुलेट निकली है, या इसको बी बोल देते हैं, बुलेट ही। और आप जो है यहाँ पे बैठे हुए हैं, पर्सन है एक जगह पे बैठा हुआ है। अब इस बुलेट के निकलने की कुछ कंडीशंस हैं। ठीक है। पहला तो देखो, एक बात बताइए, बुलेट यहाँ से निकलेगी तो वो इस पर्सन तक जाएगी तो क्या होगा, साउंड जाएगा तो साउंड की कुछ वेलोसिटी होगी ना, तो यहाँ से बुलेट निकली है और यहाँ से इस पर्सन के पास आवाज़ पहुँची है। ठीक है। अब बुलेट कहीं भी निकली है, किसी भी डायरेक्शन में निकली है, बस अपने पास इस बंदे के पास साउंड पहुँच रही है, और साउंड कैसे पहुँच रही है, कुछ वेलोसिटी से पहुँच रही है। तो हमें पता है कि वेलोसिटी ऑफ साउंड होती है अराउंड 330 मीटर पर सेकंड। ये हम लोग जनरली इस केस में लेते हैं ताकि कैलकुलेशन हमारी आसान हो, वरना 332 भी होता है ऐसा, लेकिन कैलकुलेशन आसान करने के लिए यही एग्ज़ाम्स में भी दिया जाता है 330 मीटर पर सेकंड। अब देखिए, यहाँ से जो बुलेट फायर होंगी उसके लिए एक चीज़ है कि ये जो पर्सन बैठा हुआ है यहाँ पे, इसको पहली बुलेट सुनाई दी, पहली बुलेट सुनाई दी उसके फिक्स इंटरवल बाद, फिक्स टाइम बाद। जैसे मान लीजिए कि पहली बुलेट उसको 9 बजे सुनाई दी, तो 9:30 को उसको दूसरी बुलेट की आवाज़ सुनाई देगी, 9:30 पे दूसरी सुनी तो फिर 10 बजे उसको चौथी सुनेगी, मतलब 30-30 मिनट पे उसको हर बुलेट की आवाज़ सुनाई देगी। तो यहाँ पे एक बात बताइए मुझे कि पहली बुलेट जो थी, अगर हम बोलें कि इसको जो पहली बुलेट सुनाई दी है, फर्स्ट बुलेट, वो 0 टाइम पे सुनाई दी है, 0 टाइम पे सुनाई दी। दूसरी बुलेट उसको कब सुनाई देगी, मैंने बोल दिया कि 20 मिनट के गैप पे सुनाई देती है, मतलब 20 मिनट बाद दूसरी बुलेट सुनाई देती है, तो वो कितने टाइम बाद सुनाई देगी, 20 मिनट पे। यहाँ पे बोल सकते हैं कि 20 मिनट, और ये 0 मिनट बोल दो इसको। ठीक है।
अब तीसरी बुलेट अगर फायर होगी, मैंने बोला फिक्स टाइम पे बाद, फिक्स टाइम इंटरवल के बाद सुनाई देंगी, तो थर्ड बुलेट वो कब सुनाई देगी? सेकंड वाली के तो 20 मिनट बाद, लेकिन फर्स्ट वाली के 40 मिनट बाद। तो 40 मिनट बाद, फर्स्ट वाली के 40 मिनट बाद बोल रहा हूँ मैं, सेकंड वाली के तो 20 मिनट बाद ही सुनाई देगी। इसके तो कितने मिनट बाद? 20 मिनट बाद सुनाई देगी। मतलब ये टाइम इंटरवल हमारा फिक्स रहता जाएगा। अब एक चीज़ मैं जानना चाह रहा हूँ यहाँ पे कि अगर ये बंदा यहाँ, जैसे ये तो कब था, ये पर्सन यहाँ पे बैठा हुआ था और यहाँ सोर्स से या फिर सोर्स से जो बुलेट निकली है वो सुनाई दी है, लेकिन अगर ये बंदा अपनी पोजीशन चेंज करता है, मान लीजिए कि इसको पहली बुलेट की आवाज़ सुनाई देगी 0 टाइम पे, फिर इसने देखा यार कि बुलेट आ किधर से रही है, तो वो उस डायरेक्शन में चल दिया, इधर जिधर से बुलेट आ रही है, बुलेट इधर से आ रही है, इधर से आ रहा है, तो क्या इस बार इसको कम टाइम में सुनाई देगी? बिल्कुल। पहली बुलेट इसको 0 टाइम पे सुनाई दी, दूसरी बुलेट इसको 20 मिनट पे सुनाई देनी थी, कब? जब अगर ये यहीं पे बैठा होता, लेकिन ये उस सोर्स की तरफ चल दिया है। इसका मतलब कि बुलेट भी चल रही है और ये भी चल रहा है। इसका मतलब ये हो गया कि डिस्टेंस दोनों की कम हो गई। अब यहाँ कहीं ये बंदा पहुँच जाएगा यहाँ से चल के, क्योंकि 20 मिनट बाद बुलेट सुनाई देगी। तो अगर ये यहीं बैठा होता तो 20 मिनट बाद सुनाई देती, लेकिन ये चल दिया है, इधर चल दिया है, तो 20 मिनट होने से पहले ही इसको बुलेट सुनाई दे देगी। और मैं बोल रहा हूँ कि वो बुलेट इसको 18 मिनट पे सुनाई दे रही है। कितने मिनट बाद सुनाई दे रही है? 18 मिनट बाद। पहली बुलेट उसको सुनाई दी, और अगर वो अपनी जगह होता तो उसको 20 मिनट बाद ही सुनाई देती वो दूसरी बुलेट, क्योंकि पहली बुलेट के 20 मिनट बाद वो फायर होनी है। लेकिन वो चल दिया है, इसका मतलब, और किधर चल दिया है? सोर्स की तरफ चल दिया है, तो कम टाइम में सुनाई देगी ना। तो मैंने बोल दिया 18 मिनट बाद सुनाई देगी। अब 18 मिनट बाद सुनाई देने का मतलब क्या है कि ये बंदा यहाँ पे जब बैठा हुआ था तो वो 0 टाइम हमने माना, और जैसे ही इसको बुलेट सुनाई दी थी ना, 0 टाइम हम उसको बोल रहे हैं, 0 टाइम उसको बोल रहे हैं जब उसको वो आवाज़ सुनाई दी थी बुलेट की। ये अब यहाँ से उठ के चल दिया इधर, और इधर चलने के 18 मिनट बाद इसको बुलेट की आवाज़ सुनाई दी। मतलब ये 18 मिनट तक चला है कि नहीं? इधर इस तरफ चला 18 मिनट, और बुलेट भी तो 18 मिनट ही चली होगी ना। ये कंसेप्ट अभी मैंने बताया आपको सिक्कर वाला, कि देखिए यहाँ ये सोर्स है, यहाँ से एक गोली निकली और इस पर्सन को सुनाई दी, पहली गोली निकल गई, सुनाई दी। या आप ऐसे बोल दो कि इसने, एस ने इस पी को फ़ोन किया, फ़ोन करते ही ये दोनों चल दिए तो किसी स्थान पे मिल गए, तो क्या दोनों ने बराबर टाइम तक ट्रेवल किया है? तो वही बात है। तो पहली गोली यहाँ से निकली थी, हमें नहीं पता कब निकली, और इसको सुन गई। जैसे इसको सुनी तो ये चल दिया सोर्स की तरफ, और हमने बोला कि पहली गोली सुनने के बाद उसको 20 मिनट के बाद वो दूसरी गोली सुनाई देनी थी। इसका क्या मतलब हुआ कि दोनों गोलियों में, दोनों जब दो गोलियां चल रही हैं, पहली गोली चली उसके 20 मिनट बाद दूसरी गोली चलनी चाहिए थी। ठीक है, तो पहली गोली यहाँ से चल के इसको सुनाई दे गई। अब क्या होगा कि इसके 20 मिनट बाद इसको दूसरी गोली सुननी थी, लेकिन ये इधर चल दिया तो 18 मिनट में ही इसको सुन गई। और अगर तीसरी गोली की बात करते, यहीं पे बैठा होता तो दूसरी इसको 20 मिनट बाद, फिर तीसरी भी उसके 20 मिनट बाद सुनाई देती, लेकिन अब वेरिएशन आ गया है, तो 18 मिनट बाद सुनाई दिया। मतलब ये बंदा भी 18 मिनट चला है। कौन सी डिस्टेंस? ये वाली डिस्टेंस। और ये जो बुलेट निकली है वो 18 मिनट चली है, ये वाली डिस्टेंस, ठीक है, चल गया। अब बताइए मुझे, ये जो डिस्टेंस है इतनी, जो इस बंदे ने 18 मिनट में कंप्लीट की है, वो बुलेट कितनी देर में कंप्लीट करेगा? वो 2 मिनट में कंप्लीट करेगा। क्यों करेगा? क्योंकि भाई बुलेट तो अपनी स्पीड से चल रहा है ना, और मैंने बोला कि इस पूरी डिस्टेंस को एस से पी तक की वो बुलेट 20 मिनट में तय करता है। तो 18 मिनट तो ये चल दिया, अब बच गई 2 मिनट, तो 2 मिनट में ये डिस्टेंस तय करेगा कि नहीं करेगा? बिल्कुल करेगा। अब एक बात बता दीजिए मुझे कि क्या ये जो डिस्टेंस है, इसको स्मॉल डी बोलना चाहूँ मैं, ये यहाँ पे आर पॉइंट बोल दो, आर से पी के बीच की डिस्टेंस डी है, और वो दोनों के लिए सेम है कि नहीं? किसके लिए सेम है? ये पर्सन के लिए भी सेम है, पी से आर गया है, और जो बुलेट है या फिर साउंड है वो जो है उसके लिए भी सेम है। डिस्टेंस सेम होगी, मतलब डिस्टेंस कांस्टेंट हो गई यहाँ। वही चीज़, वही कंसेप्ट हमें यहाँ पे देखना था। तो चलिए इसको लिखते हैं कि साउंड जो थी, वी ऑफ साउंड मैंने बताया आपको 330 मीटर पर सेकंड है, ठीक है। और
हमें वी ऑफ पर्सन पता नहीं है, तो वी पी उसको बोल देते हैं, हमें फाइंड करना है ऐसा बोल देते हैं। लेकिन हमें टाइम पता है कि टी ऑफ साउंड, साउंड ने जो है कितना समय लगेगा, 2 मिनट। ये 2 मिनट कौन सा बता रहा हूँ फिर से देख लो, ये 2 मिनट में बता रहा हूँ, ये आर से पी वाला, ये डी डिस्टेंस तय करने में। अब यही क्यों किया मैंने, ये 18 मिनट वाले में क्यों नहीं किया, 18 मिनट वाले में इसलिए नहीं किया कि 18 मिनट के लिए मुझे ये जो 18 मिनट डिस्टेंस है, जो 18 मिनट जो टाइम लगा है इसको एस से आर तक आने में, उसके लिए मेरे पास साउंड की वेलोसिटी भी है, साउंड का टाइम भी है। लेकिन इस एस से आर के लिए मेरे पास इस पर्सन के लिए कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है कि इसकी स्पीड कितनी है, इसको कितना टाइम लगेगा। अब ये मत बोल देना कि इसको यहाँ से यहाँ तक जाने में 18 मिनट लगेगा। 18 क्यों लगेगा भाई, इसकी वेलोसिटी अलग है, इसकी स्पीड अलग है, किससे, साउंड से। साउंड की 330 मीटर पर सेकंड थी, इसलिए इसको 18 मिनट लगे। अब फिर किसी को ये डाउट आ सकता है कि सर यहाँ तो फिर आपने टाइम सेम कैसे कर दिया, एस से आर जाने का और पी से आर जाने का। वो टाइम इसलिए सेम कर दिया मैंने कि ये डिस्टेंस तो अलग है ना, मैं थोड़ी कह रहा हूँ कि एस से आर और आर से पी इक्वल है, डिस्टेंस दोनों अलग है, लेकिन दोनों सेम टाइम पे चले हैं तो किसी जगह पे मिलेंगे, तो उस टाइम भी तो उनके पास टाइम सेम ही हो रहा होगा ना घड़ी में। मैंने एग्जांपल दिया अभी आपको, 9 बजे आप सीकर से चले और दूसरा बंदा जोधपुर से चला, जब जयपुर में मिले तो आपने दूरियां तो अलग अलग तय की हैं, लेकिन टाइम तो सेम ही हो रहा है ना। तो 18-18 मिनट दोनों चल के आर पे पहुँचे थे, और आर के बाद में हमने ये डिस्टेंस को इक्वल कर दिया। ये डिस्टेंस इक्वल अपने आप हो गई, क्योंकि पी से आर बंदा चला है, वो बराबर दूरी चलेगा जब आर से पी बुलेट जाएगी या फिर साउंड जाएगी। ठीक है, तो अब हम लोग इसमें आगे देखते हैं क्या करते हैं। अब देखिए ये चीज़ें हो गई अपने पास, और टी ऑफ पर्सन, डी डिस्टेंस की बात कर रहा हूँ, उसके लिए उसको कितना टाइम लगा, 18 मिनट लगा है। 20, देखो फिर से एक चीज़ मैं आपको क्लियर करना चाहूँगा, यहाँ एस से पी तक जाने में बुलेट को 20 मिनट लगते हैं, लेकिन ये बंदा अब अपनी जगह पे है नहीं और ये सोर्स की तरफ चल दिया है, इसलिए 2 मिनट पहले इसको आवाज़ सुनाई दे गई, 18 मिनट में ही सुनाई दे गई वो। अब बात क्लियर है, ठीक है। तो अब देखो मेरे पास 3 वेरिएबल्स की वैल्यू दे दी है, चौथा पूछ लिया है, चौथे को अपने आप निकाल देंगे। हमने डिस्टेंस कांस्टेंट कर दी है, यहाँ पे डिस्टेंस हमने क्या कर दी है, कांस्टेंट कर दी है, तो इसको निकाल लेते हैं हम लोग। d इज इक्वल टू, डी डिस्टेंस जो छोटी वाली डिस्टेंस है, फिर से देख लेते हैं कौन सी है। देखो यहाँ पे ये डिस्टेंस है d, ये d डिस्टेंस इज इक्वल टू किसके इक्वल हो गया, v1 t1, और यही d डिस्टेंस तो किसके इक्वल है, v2 t2 के। अब v1 t1 हम लोग साउंड वाला मान लेते हैं, तो v1 कितना है, साउंड की वेलोसिटी 330 मीटर पर सेकंड, और उसको टाइम कितना लगा t1, उसको 2 मिनट लगे हैं यहाँ तक, उसको 2 मिनट लगे हैं यहाँ से यहाँ तक आने में। ठीक है, 2 मिनट इसको लग गए। अब जो v2 है वो है उस पर्सन की वेलोसिटी vs, उसको टाइम कितना लगा है वो डिस्टेंस तय करने में, 18 मिनट लगे हैं। अब देखो दोनों में d इक्वल है, तो ये दोनों इक्वल हो जाएंगे, और दोनों इक्वल हो जाएंगे तो 330 इंटू 2 इज इक्वल टू वी एस इंटू 18, ये चीज़ अपने पास आ गई। अब यहाँ जो कट रहा है उसको काट दो, यहाँ से 2 से काटेंगे इसको तो 9 आएगा, तो वी एस इज इक्वल टू 330 डिवाइड बाई 9, 330 डिवाइड बाई 9 हो गया। अब देखिए इसको और सिंप्लीफाई कर लेते हैं, वी एस इज इक्वल टू 3 से डिवाइड हो रहे हैं दोनों, तो 110/3 मीटर पर सेकंड। अब एक चीज़ मैं यहाँ क्लियर करना चाहूँगा ये आपके पास, कि देखिए ये मेरे पास क्या था, मिनट में था, मिनट थी ना अपने पास। देखो मैंने स्पीड तो लिखी है मीटर पर सेकंड में, लेकिन यहाँ टाइम मिनट में लिख दिया, तो ऐसे तो गड़बड़ हो जाएगी। लेकिन हम लोग यहाँ कंपैरिजन कर रहे हैं, और दोनों कंपैरिजन में दोनों साइड में मिनट ही है मेरे पास, यहाँ भी 2 मिनट था, यहाँ भी 18 मिनट था, इसलिए मिनट से मिनट कैंसिल आउट हो गया। अदरवाइज आप इसको चेंज करते सेकंड में, फिर आंसर निकालते। जैसे 330 मीटर पर सेकंड है ना, तो यहाँ भी 2 मिनट के बजाय 2 इंटू 60 सेकेंड करते आप, लेकिन हम लोग यहाँ कंपैरिजन कर रहे हैं, तो 2 मिनट से 18 मिनट वाला मिनट कैंसिल आउट हो गया यहाँ पे। ठीक है, अब ये तो हो गया। देखो इसका शॉर्टकट बताऊँगा मैं आपको, अभी पहले इसका
हम लोग क्या कर रहे हैं, कंसेप्ट डिस्कस कर रहे हैं। ये चीज़ होगी। अब हम लोग इसमें देखते हैं, अगर वो साउंड सोर्स से दूर चला जाए, जो पर्सन है वो उस सोर्स से दूर जाए, तब क्या होगा। मान लीजिए कि यहाँ पे है साउंड सोर्स और यहाँ पे वो पर्सन था। अब मैंने फिर से वही बोलना है कि पहली बुलेट इसको सुनाई दी है या पहली साउंड इसको सुनाई दिया यहाँ पे, और इसके 20 मिनट बाद दूसरी साउंड सुनाई देगी। इसका मतलब क्या है कि इसका मतलब ये है कि यहाँ से एस से पहली बुलेट निकलेगी ना, उसके 20 मिनट बाद दूसरी बुलेट निकलेगी। तो पहली बुलेट निकली यहाँ से, निकल के वो यहाँ ट्रेवल की और 20 मिनट में इस आदमी तक पहुँच गई। तो क्या ये पहली बुलेट निकली थी यहाँ से और इसने 20 मिनट में ये डिस्टेंस तय किया, तो जैसे इसके पास ये पहुँचेगी तो 20 मिनट बाद यहाँ से दूसरी बुलेट निकलेगी कि नहीं। तो इस आदमी के लिए तो वो जीरो टाइम था। कौन सा, जब पहली बुलेट सुनाई दी इसको, लेकिन वो 20 मिनट पहले यहाँ से निकल गई थी। अब इसके लिए जीरो टाइम पे सुनाई देगी, तो 20 मिनट बाद दूसरी बुलेट सुनाई देगी ना, क्योंकि पहली बुलेट जितने टाइम में ये डिस्टेंस तय करेगी उतनी तो दूसरी बुलेट भी तो उतने टाइम में करेगी, क्योंकि स्पीड तो सेम है। तो दूसरी बुलेट के लिए भी ये टाइम 20 मिनट ही होगा, इसी तरह तीसरी के लिए भी होगा। अब मैंने कहा कि ये पर्सन जो है पहली बुलेट की आवाज़ सुनने के बाद इधर चल दिया, इधर चल दिया, तो मतलब अब डिस्टेंस दोनों में ज़्यादा होगी। तो क्या इस बार जो दूसरी बुलेट की आवाज़ है वो 20 मिनट पर सुनने के बजाय 20 से ज़्यादा टाइम बाद सुनेगी। तो मैं बोल दे रहा हूँ वो 22 मिनट पे सुन रही है। जनरली तो उसको 20 मिनट पे सुनना चाहिए था यहाँ से यहाँ तक, तो लेकिन अब उसको यहाँ से यहाँ तक ये प्लस 2 मिनट एक्स्ट्रा और लग गए। इस दूरी की वजह से उसको 2 मिनट एक्स्ट्रा और लग गए, क्योंकि ये सोर्स से दूर जा रहा है ये आदमी। बात समझ में आई। तो अब हमें निकालना है इस टाइम पे इस पर्सन की वेलोसिटी क्या है, जिस वेलोसिटी से ये इधर गया है। साउंड भी इधर आ रही है और ये भी इधर चल रहा है। ठीक है, तो चलिए करते हैं इसको यहाँ पे हम लोग। एक बात बताइए मुझे, जब ये आदमी यहाँ पे बैठा हुआ था और इसको पहली गोली की आवाज़ सुनाई दे गई, तब ये डर के मारे भागा था ना दूसरी तरफ। तो जब पहली गोली की आवाज़ इसको सुनाई दे गई, और मैं बोल रहा हूँ कि अगर यहीं बैठा होता तो दूसरी गोली भी इसको 20 मिनट बाद ही सुनाई देती। दूसरी गोली भी इसको क्या सुनाई देती, 20 मिनट बाद ही सुनाई देती। लेकिन ये आदमी भाग गया इधर, और अब इसको कितनी देर बाद सुनाई दे रहे, 22 मिनट बाद। इसका मतलब क्या है कि ये आदमी 22 मिनट चला है कि नहीं। यहाँ से इसको आर बोल देते हैं, तो पी से आर तक ये आदमी 22 मिनट चला है या नहीं। ये पर्सन की बात कर रहा हूँ मैं, क्योंकि ये अगर यहाँ बैठा होता, पहली गोली इसको सुनाई देगी जीरो टाइम पे। अब ये आर की तरफ भाग गया, नहीं भागता तो 20 मिनट तक वहीं बैठा रहता और फिर आवाज़ सुनाई देती। बैठा भी 20 मिनट रहता तब आवाज़ सुनाई देती, लेकिन अब ये भाग गया है तो दूरी भी बढ़ रही है, तो 22 मिनट तक भागा है ये। ध्यान रखो कितनी देर, 22 मिनट तक। और वो गोली कितनी देर, गोली की आवाज़ जो है उसने ये पी से आर तक कितनी देर में ट्रेवल किया है, 2 मिनट में। 2 मिनट क्यों बोला मैं, क्योंकि 20 मिनट तो उस आवाज़ को पी तक आने में लगते हैं। उसके बाद यह आदमी भाग गया इधर, तो ये दूरी तय करने में भी तो उसको टाइम लगेगा। और मैंने ऑलरेडी बोल दिया है कि उसको एस से आर तक आने में 22 मिनट लगते हैं, मतलब दूसरी गोली उसको 22 मिनट बाद सुनाई देती है। तो 20 मिनट तो उसको एस से पी तक लगे, 2 मिनट उसको पी से आर तक लग जाएंगे। मतलब गोली ने जो है ये दूरी 2 मिनट में तय की है, वही दूरी इस आदमी ने 22 मिनट में तय की है। मतलब ये डिस्टेंस तो सेम होगी ना, गोली के लिए भी कौन से डिस्टेंस, पी से आर तक के लिए। गोली की आवाज़ जो थी उसके लिए भी पी से आर तक की डिस्टेंस डी है, और उस आदमी ने जो ट्रेवल किया वो भी डी है। फिर से दोनों के लिए दूरियां इक्वल हो गई, और कंपैरिजन कर देंगे यहाँ फिर से हम लोग। तो डी इज इक्वल टू, साउंड के लिए अगर हम लोग देखें तो कितना है, 330 मीटर पर सेकेंड इंटू टाइम कितना लगा उसको, 2 मिनट लगा। देखो मैं कौन सी दूरी की बात कर रहा हूँ, मैं पूरी नहीं कर रहा, मैं सिर्फ ये दूरी की बात कर रहा हूँ। इसको डी बोल रहा हूँ, एस से आर को डी नहीं बोल रहा। मुझे पता ही नहीं है कि एस से पी कितनी है, तो मैं इसको कैसे बोल रहा, पर मुझे इसमें कंपैरिजन करना है, इसलिए मैं इसको बोल सकता हूँ यहाँ पे। तो डी इज इक्वल टू 330 मीटर इंटू 2 मिनट। और वही दूरी उस आदमी के लिए, उसकी स्पीड है वी ओ पी, और उसको टाइम कितना लगा है, 22 मिनट लगे हैं उस आदमी को। ये चीज़ ध्यान रखो। अब दोनों में लेफ्ट हैंड साइड इक्वल है तो राइट हैंड साइड भी इक्वल होंगी। 330 इंटू 2 इज इक्वल टू वी पी इंटू 22। यहाँ से इसको कट करो, 2 से ये हो गया 11 यहाँ पे,
और अगर हम इसको और सिंप्लीफाई करें तो वी पी इज इक्वल टू 11 से डिवाइड करो 330 को, तो यहाँ पे अपने पास आएगा, इसको क्लियर करते हैं थोड़ा, 11 से डिवाइड करेंगे तो आएगा अपने पास 30 मीटर पर सेकेंड। ये क्या है, उस पर्सन की स्पीड है। वी पी इज इक्वल टू 30 मीटर पर सेकेंड। अब देखिए इसको हम लोग शॉर्टकट में, पहले कंसेप्ट आपको समझ में आना ज़रूरी था और आई होप ये कंसेप्ट मैंने काफ़ी डिटेल में समझाया, आपको समझ में आ गया होगा। एक बार फिर इसको डिस्कस कर लेंगे, पहले इसकी शॉर्टकट आपको बता देता हूँ कैसे होगा एग्ज़ाम में। एग्ज़ाम में देखिए ये है मेरे पास क्या, चलिए फिर नेक्स्ट पेज पे हम लोग इसको देख लेते हैं। यहाँ हुआ क्या है कि यहाँ से वी एस साउंड जो निकला है वो किस स्पीड से निकला है, 330 मीटर पर सेकंड से निकला है। और ये डिस्टेंस जो छोटी वाली डिस्टेंस की बात कर रहा हूँ मैं, कांस्टेंट कर दी थी ना मैंने डिस्टेंस, यहाँ से इस डिस्टेंस को तय करने में, डी डिस्टेंस को तय करने में इसको टाइम लगा था पहले वाले केस में कितना, 2 मिनट। टी ऑफ साउंड को 2 मिनट लगे थे, 2 मिनट लगे। और यहाँ से जो पर्सन था, ये जो वी पी इसकी स्पीड थी, और इसको लगे थे कितने टाइम, ये 18 मिनट लगे थे इसको, 18 मिनट लगे किसको, टी पी को, इस पर्सन को डिस्टेंस तय करने में। अब जब हमने ऑलरेडी वो चीज़ बता रखी है आपको कि जब डिस्टेंस कांस्टेंट हो जाए, डी इज इक्वल टू अगर कांस्टेंट हो जाए तो मेरे पास क्या रिलेशन होता है, एस इज इनडायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू टी होता है, या फिर आप बोल सकते हैं कि टी इज इनडायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू एस होता है। तो वही चीज़ आपको यहाँ लगानी है। डिस्टेंस अगर हमने कांस्टेंट कर दी है तो मैं एक तो बंदा बोल रहा हूँ, इसको तो बोल रहा हूँ साउंड, और इसको बोल रहा हूँ वो पर्सन। तो साउंड के लिए टाइम कितना था उस डी डिस्टेंस को तय करने में, 2 मिनट, और पर्सन के लिए कितना टाइम था, 18 मिनट। तो क्या जो उनकी वेलोसिटी का रेशियो आएगा वो रिवर्स आएगा कि नहीं, उल्टा आएगा कि नहीं, तो यहाँ पे स्पीड का रेशियो, या वी बोल दो इसको, वी स्पीड का रेशियो क्या हो जाएगा, उल्टा। मतलब ये जो 18 था ये इसका हो गया, और ये 2 था जो इसका हो गया, क्योंकि इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं ना। तो अब इनके अंदर क्या आ जाएगा रेशियो, ये 1:9, 1:9। तो 9 तो देखो किसका है, ये तो साउंड है और ये है पर्सन। तो 9 अगर साउंड की स्पीड है तो पर्सन की कितनी होगी, 1 होगी, और 9 की वैल्यू इन्होंने दी है 330। तो 1 की वैल्यू कितनी आ जाएगी मेरे पास, 330/9, मतलब हो गया 110/3 मीटर पर सेकेंड। ये भी मीटर पर सेकेंड में था। इसी तरह जो सेकंड केस था अपना, उसमें भी हम लोग निकाल सकते हैं। उसमें क्या था कि वो दोनों आगे भाग रहे थे ना, जैसे यहाँ से आगे भागा था, यहाँ से निकली थी वी ऑफ साउंड था, ये इधर निकला, यहाँ ये पर्सन था पी जगह पे, लेकिन ये इधर आ चुका है, ये इधर गया कितनी से, वी पी से। ये डिस्टेंस दोनों ने ट्रेवल की है, डी डिस्टेंस। साउंड ने कितनी देरी में तय की थी ये, मैं यहाँ पे सीधा लिख दे रहा हूँ, ये साउंड है और ये पर्सन है। साउंड को ये डी डिस्टेंस ट्रेवल करने में 2 ही मिनट लगे थे, लेकिन पर्सन को कितना लगा था, टोटल 22 मिनट लगे थे इसको ट्रेवल करने में। इसका मतलब टाइम का रेशियो 2:22 आ रहा है, तो स्पीड का रेशियो क्या आएगा, दोनों का अलग अलग हो जाएगा, स्पीड का अलग अलग रेशियो हो जाएगा, मतलब कैसे, रिवर्स आ जाएगा ये। तो यहाँ पे होगा 11 और यहाँ पे 1 डायरेक्ट काट दिया मैंने इनको, तो 11:1 आ जाएगा। अब 11 किसका है, साउंड का, और साउंड में 11 की वैल्यू इन्होंने दी है कितनी, 330 दी है, इसकी वैल्यू है 330 मीटर पर सेकेंड। तो इस 1 की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 30 मीटर पर सेकेंड। ये इसको आप डायरेक्टली कर सकते हैं। तो आई होप ये कंसेप्ट आपको समझ में आ गया होगा। अगर फिर भी कोई डाउट है तो इसको 1-2 बार फिर से आप देखिए, मुझे लगता है कि इसमें मैंने कोई ऐसी चीज़ छोड़ी नहीं है जो आपको समझ में ना है। तो चलिए अब इसको मैं समराइज़ कर देता हूँ कि हुआ क्या है इसमें एक्चुअली। देखिए, एक मेरे पास यहाँ से साउंड सोर्स था या फिर बुलेट का सोर्स था, यहाँ से गोली निकलनी है और यहाँ पे एक पर्सन बैठा हुआ है। अब मैंने बोला कि पहली गोली मान लो 9 बजे निकली है, ठीक है, और 9 बजे वो गोली निकली है, उसने ये डिस्टेंस ट्रेवल करने में 20 मिनट लिया है। तो इस पर्सन को ये पहली गोली 9:20 पे सुनाई देगी। फिर मैंने बोला कि 20 मिनट के इंटरवल पे ही दूसरी गोली भी निकलती है, तो यहाँ से 9:20 पे दूसरी गोली निकलेगी। बात समझ रहे हैं मेरी, पहली गोली 9 बजे निकली
और 9:20 पे इसको सुनाई देगी। और मैंने बोला कि इन गोलियों के इस सोर्स से निकलने का टाइम इंटरवल 20 मिनट होगा। तो ये 20 मिनट बाद निकली, तो ये कब सुनाई देगी इसको? 9:40 पे। इसी तरह अगर तीसरी गोली होती तो वो कितने बजे निकलती? ये 9:20 पे, तो ये कितने पे निकलती? 9:40 पे। और इसको कब सुनाई देती? 9:60 पे, मतलब 10 बजे सुनाई देती इसको। 10 बजे इसको सुनाई देती। इसका क्या मतलब हुआ? इसका ये मतलब हुआ कि अगर इस 9:20 को मैं 0 मिनट मान लूँ, तो इसके 20 मिनट बाद क्या आपको ये दूसरी गोली की आवाज़ सुनाई देगी? बिल्कुल। और उसके 20 मिनट बाद आपको तीसरी गोली की आवाज़ सुनाई देगी? बिल्कुल। क्यों? क्योंकि इन गोलियों के निकलने का टाइम फिक्स है। पहली गोली निकलने के 20 मिनट बाद ही दूसरी गोली निकलेगी, और उसके 20 मिनट बाद तीसरी निकलेगी। मतलब गोली निकली, फिर 20 मिनट तक रुक जाओ, उसके बाद आप दूसरी गोली छोड़ना 20 मिनट बाद, फिर तीसरी गोली 20 मिनट बाद छोड़ना। और इत्तेफाक से हुआ ये कि 20 मिनट ही इस गोली को इस पर्सन तक जाने में टाइम लगता है। मतलब पहली गोली इसको 9:20 पे सुनी, और जैसे ही इसको ये गोली की आवाज़ सुनाई दी, 9:20 पे दूसरी गोली वहाँ से छूट गई, वहाँ से दूसरी गोली छूट गई। फिर वो 9:40 पे इसको सुनाई दी दूसरी गोली, उसी टाइम पे तीसरी गोली यहाँ से छूट गई। इसका मतलब क्या हुआ कि 9:20, जैसे यहाँ पे मैं बोलूँ कि 9:20 पे इसको पहली गोली सुनाई दी ना, अब ये 20 मिनट तक बैठा रहा आराम से, और 20 मिनट तक बैठे रहने के बाद 9:40 पे इसको दूसरी गोली सुनाई देगी। फिर 20 मिनट बैठा रहा भी, तो 10 बजे इसको तीसरी गोली सुनाई देगी। लेकिन अब मैंने बोल दिया कि ये बंदा अब ट्रेवल कर जाता है, दोनों डायरेक्शन में ट्रेवल करने की हम एक ही में ले लेते हैं। मान लीजिए यहाँ, तो 9 बजे इसको यहाँ से एक गोली सुनाई, मतलब निकली थी यहाँ से, 9:20 पे इसको वो गोली की आवाज़ सुनाई दी। अब ये क्या किया कि पहले केस में तो ये बंदा इस सोर्स की तरफ ही चल दिया, ठीक है। तो दूसरी गोली इसको सुननी तो कब चाहिए थी? 9:40 पे, लेकिन ये इधर ट्रेवल कर दिया और यहाँ पहुँच गया। 9:20 पे जैसे ही गोली सुनाई दी, तो यहाँ से दूसरी गोली भी छूट चुकी थी 9:20 पे, ध्यान रखना। तो 9:20 पे ये बंदा इधर ट्रेवल कर रहा है, और 9:20 पे गोली इधर ट्रेवल कर रही है, और ये दोनों यहाँ कहीं मिल जाते हैं। कितनी देर बाद? 18 मिनट बाद। 18 मिनट बाद मिल जाते हैं। तो ये दूरी जो है, उस गोली को 2 मिनट में ट्रेवल करनी थी, इसने 18 मिनट में ट्रेवल की है, जिसको हमने पीछे डिस्कस किया है। मैं यहाँ पे सिर्फ ये डाउट क्लियर करना चाह रहा हूँ आपका, कि आप ये ना सोचो कि सर 20 मिनट बाद कैसे सुनाई देगी। तो देख लो, अब समझ लो कि 9 बजे पहली चली, उसको 9:20 पे सुनाई दी, और जैसे 9:20 पे सुनाई दी, 9:20 पे दूसरी गोली भी निकल चुकी है जो 9:40 पे सुनाई देनी थी। अब यह दूसरे केस में क्या किया ये बंदा कि यहाँ पे बैठा है, और 9 बजे गोली चली, पहली 9:20 पे सुनाई देगी। अब 9:20 पे जैसे ही इसको पहली गोली सुनाई दी, ये इधर भाग गया, और 9:20 पे यहाँ से दूसरी गोली निकल चुकी है, जो इसको अब 2 मिनट एक्स्ट्रा लग गए, उसको 9:40 पे सुननी थी यहाँ पे, लेकिन अब वो 9:42 पे यहाँ पे सुनेगी। इसका मतलब क्या है कि 9:20 से 9:42 तक क्या किया इस आदमी ने? ट्रेवल किया है। मतलब 22 मिनट ये आदमी ट्रेवल किया यहाँ से यहाँ तक। और गोली कितना ट्रेवल की है? यहाँ से यहाँ तक तो 22 मिनट ही ट्रेवल की है, लेकिन यहाँ से यहाँ तक गोली ने कितना ट्रेवल किया है? 2 मिनट। जितनी दूरी इस आदमी ने 22 मिनट में ट्रेवल की, गोली ने 2 मिनट में ट्रेवल किया। बस इतना सा कंसेप्ट था इसमें। अब इसको सॉल्व कैसे करना होता है हमें, तो सॉल्व करने के लिए हम लोग इसमें करेंगे सिंपल सा फंडा। जैसे मान लेते हैं कि ये आपके पास साउंड था और ये पर्सन था, दोनों का टाइम का रेशियो दे दिया। किसके लिए? उस डी डिस्टेंस के लिए। टाइम का रेशियो इसको T1 लगा है, इसको T2 लगा है, ठीक है। अब यहाँ पे स्पीड का रेशियो हम लोग निकाल सकते हैं, स्पीड अभी बोल दो इसको, तो वो उल्टा हो जाएगा, T2 रेशियो T1, T2 रेशियो T1 हो जाएगा। अब साउंड की हमें वेलोसिटी दी है, ये क्या है? वेलोसिटी। इस T2 के, ये रेशियो है, ध्यान रखना। इस T2 की वैल्यू हमें 330 दिया होता है, इसको काट देना, फिर इसका वैल्यू आ जाएगा। बस ये इसका कंसेप्ट था। आई होप ये अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब इसका कोई क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए। थैंक यू सो मच।